से क्या हो गया है, इंडिया और पाकिस्तान के मैच में कैसे क्या हो गया है। क्या सोचा था कि पूरा संडे एंजॉय करेंगे, थोड़ा क्या आधे पूरा घंटा, पर उसके बाद बारिश आ गई तो मज़ा नहीं आया। अभी लग रहा है कि चालू होएगा कि नहीं होएगा किसी को नहीं पता, हम भी देख रहे हैं, आप भी देखिए। लेकिन आप एक चीज़ ज़रूर बताइए हमको कि हिंदुस्तान जीतेगा कि हिंदुस्तान जीतेगा, क्योंकि दूसरा कोई सवाल है नहीं हमारे पास। तुम बस इसका जवाब दो, और जो भी जवाब हो आपका नीचे कमेंट करके बता देना। बाकी देखो, कल के लिए रिजर्व डे भी है एक वैसे, सो